हेलो गाइज, आप सबका स्वागत है द क्रेजी अनबॉक्सर की एक और क्रेजी वीडियो में। आज की वीडियो में हम फिर से एक बार एक ऑफ रोडर आरसी कार को अनबॉक्स करने वाले हैं। कुछ वीडियो पहले मैंने एक महिंद्रा आरसी महिंद्रा थार को भी अनबॉक्स किया था। वो वीडियो आपने अब तक नहीं देखा तो उसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वो कार भी काफी कमाल की थी। तो आज के वीडियो में मैंने अपना थोड़ा बजट बढ़ाकर एक आरसी हमर को खरीद लिया है, जो कि हमें इस बॉक्स में देखने को मिलती है। तो आज के वीडियो में हम इसे अनबॉक्स कर कर टेस्ट करने वाले हैं। तो आज का वीडियो काफी इंटरेस्टिंग रहने वाला है, तो इसे आखिर तक जरूर देखना। तो भाई यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें हमारी आरसी हमर ऐसे कुछ इतने बड़े बॉक्स में देखने को मिलती। तो चलिए भाई फटाक से इस बॉक्स को खोल लेते हैं और इसमें देखते हैं हमें कार के साथ और क्या क्या देखने को मिलता है। तो भाई यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे हमने इस ऊपर के बड़े वाले बॉक्स को यहाँ पे खोल लिया है, तो इसके अंदर हमें एक बॉक्स मिला है जिसके अंदर हमें हमारी आरसी कार देखने को मिलती है। तो अगर हम इस बॉक्स की बात करें तो यहाँ पे बॉक्स के ऊपर हमें ऑफ रोड वाइल्ड बीस्ट हमें कुछ ऐसे हमारी कार यहाँ पे मिलने वाली है। ये कार की अगर मैं ब्रांड की बात करूँ तो ये कार हमें फ्रेंडो कंपनी के यहाँ पे देखने को मिलती है और इसकी प्राइस मुझे 1350 रुपीज यहाँ पे मिल पड़ी है। तो भाई अगर इस कार को आप खरीदना चाहते हो तो इसकी बाय लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दी है। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो हमें यहाँ पे सारे कार के फीचर्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं हाई टफनेस कार शेल, डुअल मोटर फॉर हाई परफॉर्मेंस, मॉन्स्टर टायर, शॉक एब्जॉर्बर और भी बहुत सारे हमें इसके यहाँ पे फीचर्स देखने को मिलते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं और भी यहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं। यहाँ पे हमें कार की यहाँ पे कार के रिमोट में हमें क्या क्या है, कार के रिमोट को कैसे यूज करना है, ये सारी चीजें यहाँ पे देखने को मिलती है। आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। तो चलिए भाई फटाक से इस बॉक्स को भी यहाँ पे खोल लेते हैं और हमारी कार को इसमें से बाहर निकाल लेते हैं। तो भाई जैसे हम दोनों ही बॉक्स को यहाँ पे खोल लेते हैं तो आप देख सकते हैं हमें हमारी कार यहाँ पे पूरी फाइनली दिख चुकी है। तो भाई चलिए इसको भी इसमें से इस कार को पहले यहाँ से इसमें से भी निकाल लेते हैं। तो भाई फाइनली हमने हमारी कार को दोनों बॉक्स में से बाहर निकाल लिया है। तो भाई इस कार की आगे की बात करने से पहले आप इसके कुछ यहाँ पे क्लोजअप शॉट एंजॉय कर लीजिए। God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And for quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling. हाँ तो भाई कैसे लगे शॉर्ट्स ये कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। तो अगर हम बॉक्स के कंटेंट की बात करें तो बॉक्स के अंदर हमें हमारी कार, इसका रिमोट और एक प्लास्टिक की कैरी बैग देखने को मिलती है, जिसके के अंदर हमें इसकी चार्जिंग केबल और यूजर मैनुअल देखने को मिलती है। यूजर मैनुअल तो हम कभी पढ़ते ही नहीं है, तो इसे साइड में रख लेते हैं। अगर हम इसकी चार्जिंग केबल की बात करें तो इसकी चार्जिंग केबल हमें यहाँ पे टाइप सी देखने को मिलती है, जो कि हम यहाँ पे कार के नीचे यहाँ पर लगाकर इसे चार्ज कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे कार की बात करूँ तो कार यहाँ पे हमें पूरी ब्लैक कलर की देखने को मिलती है। आगे के साइड हमें इसमें सेफ गार्ड भी देखने को मिलता है, जो कि प्लास्टिक मटेरियल का बना हुआ है। आगे के साइड हमें यहाँ पे दो हेडलाइट भी मिलती है, जो कि फंक्शनल है, जलती है और इसके अंदर हमें चार अलग अलग मोड्स भी इन्होंने दिए हुए हैं। यहाँ पे ऊपर के साइड हमें इसमें कैरियर भी मिला हुआ है। और कार की अगर मैं मटेरियल की बात करूँ तो फील तो ये मेटल की होती है, लेकिन ये कार हमारे यहाँ पे पूरी प्लास्टिक की बनी हुई है।
लेकिन अब भाई इसका वेट हमें काफ़ी ज़्यादा मिलता है, इसका वेट हाथ में काफ़ी फील हो रहा है और असली में इसका वेट भी काफ़ी ज़्यादा है। अगर मैं साइड से बात करूँ तो साइड से हमें इसमें फुट रेस्ट भी यहाँ पे मिलते हैं और इसके डोर ओपन नहीं होते हैं और इसके विंडोज और सारे शीशे भी हमें यहाँ पे काले देखने को मिलते हैं। पीछे के साइड में हमें इसमें से एक सेफ गार्ड देखने को मिलता है और इसके टेल लाइट भी फंक्शनल नहीं है, ये सिर्फ इन्होंने ऐसे ही दिए हुए हैं। अगर मैं इसके टायर की बात करूँ तो इसके टायर हमें यहाँ पे पूरे रबर के देखने को मिलते हैं और इसके अंदर हमें ग्रे कलर के यहाँ पे अलॉयज भी देखने को मिलते हैं। और भाई इसकी टायर की डिजाइन और टायर काफी बड़े हैं, तो भाई ये कार का लुक को काफी एनहेंस भी कर रहे हैं। ऊपर हमें और तीन लाइट देखने को मिलते हैं जो भी नहीं जलते हैं, ये सिर्फ यहाँ पे शो के लिए लगाए हुए हैं। भाई कार देखने में तो काफी बढ़िया लग रही है और पूरी हमर का यहाँ पे कॉपी लग रही है। आपको यह कार कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, मुझे तो यह कार काफी पसंद आई। तो चलिए भाई यहाँ पे हम कार को यहाँ पे नीचे से बात करें तो कार के अंदर हमें यहाँ पे ऑन ऑफ का स्विच देखने को मिलता है और यहाँ पे चार्जिंग सॉकेट देखने को मिलता है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही वीडियो में दिखाया। इसके अंदर हमें बैटरी इनबिल्ट देखने को मिलती है, तो इसके अंदर हमें बैटरी चेंज करने की या डालने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे हमें इसका व्हील एडजस्टमेंट भी देखने को मिलता है। और भाई इसके टायर की साइज से ये कार काफी बढ़िया लग रही है और इसके टायर आप देख सकते हैं काफी फ्री है, तो ये ऑफ रोडिंग में काफी कमाल करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं। भाई अगर मैं इसके रिमोट की बात करूँ तो आप देख सकते हैं इसका रिमोट हमें अब यहाँ पे तीन कलर का देखने को मिलता है। रेड कलर के इसके स्विचेस, साइड में हमें ब्लू कलर की डिजाइन और ब्लैक कलर का बाकी पूरा रिमोट देखने को मिलता है। तो चलिए भाई सबसे पहले हम यहाँ पे रिमोट में बैटरीज को डाल लेते हैं। तो भाई यहाँ पे मैंने रिमोट में बैटरीज को डाल दिया है, तो इसके अंदर हमें 2AA बैटरीज को डालना होता है। तो चलिए सबसे पहले हम हमारी कार को भी यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसे हम कार को स्टार्ट करते हैं तो आप देख सकते हैं इसके हेडलाइट भी ब्लिंक होना चालू हो चुके हैं और नीचे और एक रेड लाइट यहाँ पे जल चुका है। और जैसे हम यहाँ पे रिमोट को स्टार्ट करते हैं तो भाई हमारा कार और रिमोट आपस में पेयर हो चुका है। इसका इंडिकेशन हमें ये लाइट ब्लिंक होना स्टॉप हो चुका है, इससे मिल चुका है। भाई अगर मैं रिमोट की बात करूँ तो रिमोट के ऊपर हमें पांच स्विचेस देखने को मिलते हैं। एक इसका ऑन ऑफ स्विच, एक इसका फॉरवर्ड बैकवर्ड और ये लेफ्ट राइट टर्न होने के लिए हमें इसके अंदर नाइट्रो बूस्ट भी देखने को मिलता है और ये इसका हेडलाइट का स्विच है। भाई यहाँ पे रिमोट जैसे हम मैं इसमें से कौन सा भी स्विच दबाऊंगा तो ये रिमोट के आजू बाजू में यहाँ पे लाइट भी जलेंगे। आप यहाँ पे देखना, ये देखने में काफी कूल लगता है। आप यहाँ पे देखना ये रिमोट के अंदर लाइट भी जलते हैं। भाई ये रिमोट भी काफी कमाल का और काफी प्रीमियम लग रहा है और कार भी काफी प्रीमियम लग रही है। भाई इस प्राइस में मुझे ये कार तो काफी वर्थ लग रही है, बाकी तो जैसे हम इसे टेस्ट करेंगे तो पता चलेगा। और इसके अंदर ये जो स्विच है ये इसके हेडलाइट के लिए यहाँ पे देखने को मिलता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं जैसे इसे एक बार दबाऊंगा तो यहाँ पे हमारे हेडलाइट जल चुके हैं, ये रहा इसका पहला मोड। दूसरी बार दबाऊंगा तो ये ब्लिंक होना चालू हो जाएंगे, ये रहा इसका दूसरा मोड। तीसरी बार दबाऊंगा तो भाई ये ब्लिंक होंगे पर स्लो स्पीड में होंगे। और चौथी बार दबाऊंगा तो भाई ये फ्लैश होंगे, ऑन ऑफ होते रहेंगे, ये भी काफी स्लो स्पीड में होंगे, तो ये देखने में काफी कूल लगता है भाई। और इसके हेडलाइट का थ्रो भी काफी कमाल का देखने को मिलता है, आप यहाँ पे वीडियो में देख सकते हैं। भाई कार तो मुझे काफी बढ़िया लग रही है और जो थार को मैंने पिछली बार अनबॉक्स किया था भाई उससे ये कार काफी प्रीमियम लग रही है। बस मुझे इसके अंदर वो थार के अंदर हमें सस्पेंशन देखने को मिलते थे, इसके अंदर हमें कोई सस्पेंशन यहाँ पे देखने को मिलते नहीं है। इन्होंने इस सस्पेंशन जैसा बनाने का ट्राई तो किया है पर ये सस्पेंशन नहीं है, ये ऐसे ही लुक के लिए यहाँ पे बनाया हुआ है। पर भाई इसके टायर उसके टायर से काफी बड़े हैं और देखने में भी इस कार को काफी कमाल के लुक्स दे रहे हैं। बाकी तो जैसे हम इसे ऑफ रोडिंग में टेस्ट करेंगे तो भाई पता चलेगा कि ये कार इस प्राइस पॉइंट पे वर्थ है या नहीं। अगर मैं यहाँ पे इसकी रिमोट की रेंज की बात करूँ तो इसके रिमोट का रेंज हमें अप टू 75 फीट तक यहाँ पे मिलता है और भाई इसका रिमोट हमें 2.44 हर्ट्ज का यहाँ पे मिलता है। अगर मैं यहाँ पे कार की चार्जिंग की बात करूँ, बैटरी बैकअप की बात करूँ तो एक बार फुल्ली चार्ज होने के बाद हमें ये कार 60 मिनट तक बैटरी बैकअप दे देती है। ऐसा तो इन कंपनी वालों का कहना है, पर भाई मुझे इससे 50 मिनट का बैटरी बैकअप आराम से मिल गया, जो कि मुझे काफ़ी कमाल की चीज़ लगी। और भाई ये कार की आप यहाँ पे डिटेलिंग देख सकते हैं, हर पार्ट इन्होंने कितने बढ़िया से बनाया हुआ है ताकि इस कार के लुक्स यहाँ पे काफ़ी बढ़िया बन रहे हैं भाई। तो भाई चलिए इस कार की बहुत तारीफ हो चुकी है, तो चलिए इसे बाहर लेकर चलते हैं, तगड़ी तगड़ी कमाल कमाल की ऑफरोडिंग करते हैं और फिर देखते हैं कि इतनी जो मैंने तारीफ की ये वर्थ है या नहीं।